लाइटें देख रहे हो जो पत्तों पे पड़ रही है, कैसे चमक रही है हीरे की तरह। पक्षी की आवाज़ सुनो। गाइस सर तुम देख सकते हो हम लोग उधर से जर्नी करके आ रहे हैं एंड यहाँ पे हमारी एंट्री होती है। इधर रोड इधर चली आती है, मतलब हमें जाना होता है इस पहाड़ की तरफ, ठीक है। इधर कोई रास्ता नहीं है तो हमें ऐसे ही जाना पड़ेगा घास फूस की मदद से। तो यार बस एंजॉय करते रहो, आगे दोस्त होते हैं वहीं तक जाएंगे हम। चलो फिर भाई, इधर का मज़ा ही कुछ और है। मैं एक बार पहले आ चुका था इधर, लेकिन हम पूरे नहीं गए थे। वो दिख रही तुम्हें टावर, वहीं तक गए थे हम। और भाई साहब ये गांव की एरिया, मतलब आनंद ही आनंद है इधर। भाई साहब ये बहुत ज़्यादा है इधर पे। खूबसूरती देख रहे हो तुम उसकी। वो भाई साहब, वो देखो बादल नीचे आ गए बस। कसम से यार ये मज़ा ना दिल्ली मुंबई कहीं नहीं मिलेगा तुम्हें। ये है हमारा सबसे टॉप एरिया, मतलब हमारा घर इधर ही है, ज़्यादा दूर नहीं है, 1 किलोमीटर चलो यहाँ पे पहुँच जाओगे। इधर इंसान कम आते हैं। पिछले बार हम जा रहे थे तो हमें भाई साहब 4-5 पैरों के निशान मिले, वो भी हमारे नहीं भाई, अजीब अजीब जानवरों के। हमारी फट गई, हम आ गए वापस, वरना मैं तुम्हें उस पहाड़ के पास आके जरूर दिखाता। गाइस ये देखो भाई साहब, जानवर है ये, जानवरों ने मार खाया इसे। खोपड़ी है ये। इधर से भाई साहब शेर लग रहा है, ये शेर की हड्डी है ये, समझ लो। इधर से शेर लग रहा है ये। एक और टांग पड़ी है। सर्दी हो रखी है भाई साहब। शेर ना आता है इधर जंगल में। शेर का शैम्पू का बोतल। देखो शेरनी के शैम्पू भाई साहब, कौन सी कंपनी का ये भाई साहब। कैमरे में रिस्क है, आईफोन तो है नहीं भाई साहब। इधर से जाना पड़ेगा मैं कैसे करके। कूद जाओ बस पानी में। पानी नहीं है, जहर है। और ये घुस गया मैं पूरा। दलदल है, निकालिए जल्दी। कैसे बारिश शुरू हो गया इसलिए यहाँ पे पानी भर चुकी है, मतलब बारिश अभी शुरू नहीं हुई, 5-6 दिन से तो लगातार बारिश होती ही जा रही है। बट अभी क्या है, थोड़ा सा मतलब ये ज़्यादा हो चुका है, तो मैं ऐसे घुमा दे रहा हूँ, क्योंकि अगर बारिश पड़े तो यार स्क्रीन पे पड़नी चाहिए, नहीं तो चली जाएगी भाई साहब। उधर पहाड़ दिखा गया। अरे वाह, पैर धोना यार मेरे को। वो दिखाई दे रहा है तुम्हें? हम पिछले बार ना वही जाने की कोशिश कर रहे थे। एंड भाई साहब ये देखो, क्या ही यार पेड़ है ये, कांटे वाला पेड़ है वो भाई साहब। पता है पिछली बार जब आया था ना, तो जो हमारा टावर है इसने बनाया था साइन कि अगर हम कहीं खो गए इस बार क्यों आए हैं आप लोग? तो टावर देख के बनाया, तो समझ ही लो इस बार हम आपको दिखाने के लिए लाए। और बोला भाई साहब ये ना तुम्हें मतलब ज़िंदगी में नहीं मिलेगा देखे, अगर तुम गांव में नहीं गए हो तो, इसलिए हम तुम्हें दिखा दे रहे। एंड यहाँ पे देख सकते हो सोत बह रहा है छोटा सा। यहाँ पे प्लास्टिक धोने वाले से हम फ़ोन रखेंगे भाई साहब, नहीं तो गीली हो जाएगी फिर। Give me that. ये हमें मिली थी रोड से, हमने उठा लिया। प्लास्टिक हम ज़्यादा यूज नहीं करते भाई साहब। ये हो गया हमारा फ़ोन रखने का इंतज़ाम। अब आगे का देखा जाएगा, होगा तो।
लेट्स गो। कितना सफ़र तय कर लिया हमने, देख रहे हो तुम। बस अभी आगे भी देखते जाओ भाई। 5 मिनट का ब्लॉग हुआ ये टोटल। अभी तक 5 मिनट हुए वीडियो बनाते हुए, बट यू नो द टाइमिंग। भाई साहब 5 मिनट सिर्फ आते हुए हैं। अब जाते जाते कितना लगे हमें पता नहीं, क्योंकि जब हम सफ़र करते थे तो 1 घंटे लगे आते थे, मतलब आने जाने के। देखते चलो बस। भाई साहब देखो गलती होगी तो सॉरी फॉर दैट, क्योंकि यार ये हमारी पहली व्लॉग है। बना तो बहुत चुके हैं पर डाल एक ही रहे यूट्यूब पे। भाई साहब यही गलती है हमारी। उधर तरह से कोशिश कर रहे हैं। अब देखो ज़्यादा शर्माने का नहीं है, ठीक है। मैं जैसा बोल रहा हूँ जैसा नहीं बोल रहा हूँ, ठीक है, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। बस पसंद आना चाहिए तुम्हें। भाई मेरी आवाज़ पे मत जाना, मैं तुम्हें दिखाने आया बस नेचर। ये भाई साहब हमारा प्लास्टिक मुड़ता हुआ। अद्भुत फोटो ले ली मैंने इसकी। अभी इसे अपलोड करेंगे पतंजलि वाले पोस्ट में। अब देखो ये कितनी बड़ी है सामने से। मैंने इसके सामने कभी नहीं गया। टेढ़ा कर रहा हूँ मैं थोड़ा। ऊपर देख के चलने के लिए बताओ लोग को। तो गाइस क्या है कि जब पिछली बार आया था तो ऊपर देख के चलने में ना तुम्हें पता नहीं चलेगी ज़मीन चल रही है तुम्हारे साथ कि तुम चल रहे हो। तब यार कन्फ्यूज़न बहुत है यहाँ पे। भाई तुम्हें तो फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि मैं चल रहा हूँ। भाई कैमरे में रिकॉर्ड हो रहा है भाई साहब, देख रहे हो तुम टावर की पोजीशन। भाई साहब एक ही जगह पे। अब हमारी जर्नी शुरू होती है मेन वाले। ओ भाई साहब देख रहे हो तुम, मैं ले रहा हूँ इसकी फ़ोटो। ओके पहाड़ी आ गई सामने में। कतई मज़ा आ गया मतलब। उड़ते पहले जाना था ऊपर से लोग पूरा। ओ शैडो बन गई। ये मेरे गेम का बैकग्राउंड है। यहाँ पे कुछ इंसान आए थे, मेरा मतलब इंसान ही थे क्योंकि ऐसा उन्होंने किया, ठीक है। अब वो सरकारी इंसान थे भाई साहब, प्राइवेट तो होंगे नहीं। जब पिछली बार आया था तो ये बिल्कुल खाली था, मतलब बिल्कुल इसमें सैंड पड़ा हुआ था। लेकिन इस बार बारिश हुई 6 दिन तक, शायद 4 दिन तक हुआ था। भर गई पानी। अभी भी नहीं भरा, मतलब सोच रहे हो तुम। सही है। पूरा एक राउंड लो। फिर से देखो तुम वापस। एंजॉय द नेचर गाइस। ये वो क्या है वो पूरा लाल है। अभी तो बस तुम यही देख रहे होगे, मतलब क्या ही दिख रही है आगे पे यार। हमें जाना इन दोनों पेड़ों के बीच में। भाई जो मैं देख रहा हूँ ना अपनी आंखों से, वो तुम कैमरे में नहीं देख पा रहे यार। दुख है मुझे तुम्हारे लिए। कुछ जानवर दिख रहे हैं आगे। कुछ कुत्ते दिख रहे हो। कुत्ते नहीं, जानवर है। सॉरी ब्रो। हमें जाना उस साइड, गलत जाना है। हमें जाना उस तरफ है। और मैं बताऊँ तो मैं कसम से मैं कैमरे की ओर देख रहा हूँ सिर्फ, आगे देखने का कुछ नहीं है। बस मुझे जैसा डायरेक्शन मिल रही है मैं वैसे चलूँगा भाई साहब। सिर्फ आगे देख के चलूँ। तुम्हारा ब्लॉग खराब, वो सब तुम्हारा ब्लॉग क्यों देखोगे तुम्हें, ठीक है। हमारा कुछ नहीं करना उसका। आराम से बचाते हो। अब यहाँ पे आती है मेन चीज़। अब यहाँ पे कैसे आना मेरे को नहीं पता। यस आ गया मैं। अभी वहाँ पे कुछ दिखाई दे रहा है मेरे को, दिख रहा है तुम्हें सफ़ेद सफ़ेद। इंसान है वो, रहने दे, इंसान भी आते हैं। एक्चुअली वो पिछली बार ही मिला था, शायद इधर के रहने वाला या फिर आत्मा है, मुझे नहीं पता भाई साहब। आत्मा ही हो सकता है वो। हमारी वेयरिंग को भाई साहब नेगलेक्ट करो, ठीक है। पक्षी की आवाज़ सुनो। बोल दो कोई इन्वेशन नहीं है। मतलब यार ना जो
मतलब क्या ही बताओ तुम्हें, देख रहे हो तुम वो जो पेड़ दिख रहा है उस पर 2-4 पक्षी बैठे, कैमरे में नहीं दिख रहे, ना ही मुझे दिख रहे, लेकिन जो उड़ रहे हैं मैं उनकी दिखा सकता हूँ। चलो तो अभी आगे बढ़ते हैं। पूछे लास्ट टाइम उसने पक्षी कब देखा लोगों ने, कमेंट करें। गाइस आप लोगों ने लास्ट टाइम पक्षी कब देखा था मुझे कमेंट करके बता देना। क्या चाहता है वो, आ जाओ। बहुत हार्ड सीन है इधर का। ये है छोटे छोटे पहाड़ जो कि 1000 सालों तक ना भाई साहब ऐसे पहाड़ बन जाएंगे, कसम से बता रहा हूँ मैं। अगर ऐसा नहीं बना उतने सालों तक उससे पहले मैं पहाड़ बन जाऊंगा भाई साहब। ये देखो लाल और हरा एक साथ कैसे हो गए। देख रहे हो ये कमेंट करें बायोलॉजिस्ट, हरे पत्तों में लाल पत्ते आ गए। जो अब बायोलॉजिस्ट कमेंट कर दो भाई साहब, कैसे हुआ ऐसे। हाउ दिस हैपेंड। यार यहाँ पे मैं कमेंट्री अच्छे से नहीं कर पा रहा क्योंकि यार मेरा ध्यान रोड पे है, कि अगर आगे रोड बहुत खतरे वाले हैं। यहाँ चल के दिखाएं तो मैं आ जाओ, फिर आ जाओ, यही दिखाता हूँ मैं। आ जा, मैं उस वाले पे चढ़ूँगा अभी, मैं वहाँ से तुम्हें दिखाऊंगा। तेरे यहाँ पे चढ़ के दिखाना तेरे को, कैमरे में छोटी दिख रही। ओके सोच शुरू हो गया। सोत आ गया। यहाँ से कैसी आ रही है? ओ भाई साहब पूरा पहाड़ दिख रहा है। कैमरा नहीं लाया ना मैंने DSLR। फोटो ले इसका बढ़िया सा। कैसे वो देख रहे हो कितना बड़ा पहाड़ है। मैं जा रहा हूँ वहाँ पे और यहाँ से हम जा नहीं सकते, इसलिए मैं आ रहा हूँ लौट के उधर से। सॉरी। बोलो पक्षी की आवाज एनिमेशन नहीं है, बताओ मेरे को। बैकग्राउंड में आवाज़ सुन रहे हो तुम? ओए ये अवतार का सीन वाला लग रहा है, बस इसमें लाइट ना जल जाए बस। पानी दो। ओए ओस की बूंदे इस पे फोकस करते पहले। ओ जहर, ये तुम्हें ना रेयर मिलेगा देखने को। ये क्या है नीचे इसके? सरदार का वीडियो लो, सरदार का फोटो लो, सरदार की लो, अच्छा लग रही है। ये हमारी टीम है जिसमें मैं हूँ, मेरी बहन है और मेरे मामा है। ये अब बोलोगे भाई साहब और किधर है, तो यार हम आते हैं स्पेशल बिकॉज हमें डर वर नहीं लगता। अब ये जो पानी आ रहा है पहाड़ों के नीचे, पहाड़ों से आ रहा है। हमें एडवेंचर बहुत पसंद है इसलिए मैं आता हूँ। एक्चुअली पसंद तो मुझे और मेरे मामा को। पानी दिखा बहता हुआ, मेरी बहन आती है मेरे साथ में। कॉम्प्लीमेंट्री। और ये वो हमारा पहला सूत। हमारे पास 2 सूते हुए पिछले बार। साउंड सुन रहे हो तुम? साउंड सुनाता मैं तुम्हें। माइक नीचे है। अगर साउंड रिकॉर्ड हुआ तो बहुत हार्ड। अब हम अगले एडिट पे देखेंगे। ये पहाड़ों से आ रही है कहीं से। ये कोई एनिमेशन नहीं है, इसमें जितने भी आवाज है सब रियल। बता दो पानी बता दो। मेरे को लग रहा है मैं यहीं बैठ जाऊँ भाई साहब। अभी और बड़ी वाली नदी आ गई। एक और सोत है आगे। एक्चुअली ये सोत नहीं है, नदी ही है, सोत ही बोल सकते हैं उसे। पानी आ रही कहीं से। ये देख रहे हो, मतलब ये कभी ना कभी अपने जमाने में नदी थी, इसलिए यहाँ पे इतने बड़े बड़े पत्थर है, तुम देख रहे हो। नहीं, सच्चाई वो नहीं है। पत्थर यहाँ पे जमीन में हर जगह है। पानी होने की वजह से मिट्टी बह गई, पत्थर रह गया। आप दोनों में से कौन सा सही है भाई साहब, कमेंट करके बता दो मुझे। भैया ये किडनी ऐसे दिखने वाला पत्थर है, इसे बेच के मैं आईफोन लूंगा एक। अरे वाह, ये देखो कितना पानी। वो मेरे को लग रहा है ना, अरे वो भाई गड्ढा है इसमें। चलो यार देखते हैं अंदर जाके। प्यार देख रहे हो मेरा? एक्चुअली ये सोत ही है लेकिन गड्ढा है बहुत। उसमें बस वो फंटासी आइलैंड से सांप ना हो बस।
पेड़ मेढा के पानी में कुछ निकल ना जाए। ये देखो 2 स्पॉट मिलता हुआ यहाँ पे आपस में। त्रिवेणी, मेरे को चलने में दिक्कत त्रिवेणी हो यहाँ पे, त्रिवेणी। देखो उधर से एक सोत आ रही है या फिर जा रही है मेरे को नहीं पता, लेकिन उधर से भी आ रही है, ये मिल रही है। क्योंकि हम और ये पॉइंट ये वाई बना रही है, मतलब नदी जो है वो क्या बोलते हैं इसको, साउथ से नॉर्थ की तरफ बहती है मैक्सिमम। ये क्या है भाई साहब? ये पैरों के निशान है, दिल है, दिल है। नदी का दिल। नदी को आपस में उसकी नदी मिली गई भाई साहब, वो आगे वैसे उसी नदी की नहीं नदी है, है। नदी तो हमने बहुत देखा है। ये ये है सोत है। पहाड़ों से गिरता हुआ पानी। मेरे को कोई बताइए ये क्या है भाई? निशान है ये। अरे गाय का निशान है, गाय पानी पीने आती है यहाँ पे। डरा है जैसे से। हम पिछले आरएनडी रात करो, को निशान का बताओ फिर। 2 पीस में है ये। आप तुम तो पीछे से इंस्ट्रक्शन सुन रहे हो। हाँ ठीक है, तुम सुन रहे हो, देखो क्योंकि मैं ब्लॉगर ना, न्यू ब्लॉगर हूँ और चैनल मेरा नहीं इनका है भाई। इंस्ट्रक्शन तो इन्हीं के होंगे, इसलिए हेट मत फैलाना, नहीं तो फैलाना नहीं ना। पहले मेढक है क्या ये? ओ ये मेढक है, ये मेढक है। दिख रहा है। बस कैमरे में ना मारा है जम करके। ओए होए, अब आ गया ना खतरनाक जगह। ये देखो टट्टी ऐसे नहीं लग रही देख के। कौन जाएगा पहले आगे? पहले जाएंगे वो सरदार जिनका ब्लॉग है ये हमारा ब्लॉग नहीं है। मैं जा रहा हूँ उधर से दिखाने आपको। चलो यहाँ देखते हैं। हो। ओ यही तो है हमारा असली, शायद यही है क्या? यार अगर मैं तुम्हें रियलिटी बताऊं तो प्लीज़ यार हेट मत फैलाना, क्योंकि मैं पहली बार कमेंट्री कर रहा हूँ। मेरा भी एक यूट्यूब चैनल है, लेकिन उससे कमेंट्री नहीं करता, बस मतलब समझ रहे हो तुम। बस यही सब काम ही चलते हैं। और खैर दिल्ली में तो ऐसा सीन मिलता नहीं है। हम आए थे पता है लॉकडाउन में इधर पे। मैं बोलूँ तो लॉकडाउन में हम आ गए थे अपने गांव, क्योंकि यार दिल्ली में कोरोना केस बहुत बढ़ गए थे। करीब 1 महीने हो चुके हैं अभी। 1 महीने से मैं आ रह रहा हूँ, टेंशन नहीं इधर पे, क्योंकि बगल में ही हॉस्पिटल है भाई साहब। हमने कोरोना चेकअप भी करवा लिया। वैसी कोई बात नहीं है पॉजिटिव की। होगा तो देखा जाएगा, मैं इन्फॉर्म कर दूंगा। कितना पास, आधा किलोमीटर दूर है हम लोग पहाड़ से। देख रहे हो तुम, ये दिख रही है आधी किलोमीटर, लेकिन मेरा कहना है 1 किलोमीटर। तुम बता दो ये कितना किलोमीटर होना चाहिए, पता चलेगा बाद में। कोई सही नहीं है, ये 2 किलोमीटर दूर है, कोई दिक्कत नहीं है। ओके, पत्थर पड़े हैं बहुत सारे, और हम कंकड़ है बहुत सारे। हम लोग एक गेम खेलेंगे अभी आगे जाकर। उस गेम का आनंद जरूर उठाएं। वो वाला नदी से चल देंगे, नदी के नीचे। हाँ 18 मिनट की व्लॉग होगी। मेरे को लग ही रहा था जैसा भाई साहब देख रहे हो तुम, 5 मिनट में हमने कितना वो किया था। अब ये तो 18 मिनट होगी। नदी से रास्ता जाएगा वो। खैर एडिट करने के बाद तो हम सारा सेटअप कर देंगे। पर इसमें चिड़िया और पानी की आवाज बिल्कुल रियल है। मैं नॉइस कम कर दूंगा कहीं कहीं बीच में। हवा चल रही है, इसकी वजह से थोड़ी सी डिस्टर्बेंस हो रही है। कितना सुंदर है। ओके, ये देख रहे हो कितना प्लेन है ये। और मतलब कि खैर इसे हम बोल ही सकते हैं। आगे भी कुछ पहाड़ी है, दिख रहे हैं तुम्हें? जन्नत का नज़ारा देख सकते ब्लर है वो, और दूसरे ग्रह दिख के लग रहा है ऐसे। तो पहाड़ी दिख के लगता है दूसरे ग्रहों पे आ गए यार। मेरे को जाना उस पर, दिखाओ क्या है। ये पता नहीं कौन से शेप का है, लेकिन ये एग्जिस्ट करती है असल में, तो मैं इसे रखने वाला नहीं हूँ। और यार इस व्लॉग में ना सबसे ज़्यादा अगर कुछ देखने को मिला है तो भाई वो वाले पेड़ अब नहीं मिलेंगे तुम्हें, क्योंकि अब देख रहे हो आगे घना जंगल है आगे। ये कैसा लग रहा है, ये देख रहे हो पार्क जैसा नहीं लग रहा है। ये एक पेड़ लगा दो बस वहाँ पे टिड्डे पे इसके। और ये दलदल नीचे समझ ही गए होगे ये क्या है भाई साहब। बकरी ने हगाया यहाँ पे। शेर के पैरों के निशान ढूंढेंगे।
तो अभी हम शेर के पैरों के निशान ढूंढ रहे हैं। जैसे कि तुम देख सकते हो हमें किसका निशान मिला। ये अजीब तरह का दिखने वाला निशान है। एक्चुअली ये गाय के निशान है। शेर वाला आगे मिलेगा ये घाटी में। हमें उस दिन पता है तुम्हें 3 निशान मिले थे और तीनों अलग अलग भाई साहब, तीनों अलग अलग जानवर थे। उनमें से एक इंसान का था, एक गाय का था वो भी पता नहीं भाई, कंफ्यूजन थी गाय का था किसी और का था। और एक था वो जगुआर का। जिनमें से एक जागुआर का तो पक्का था, क्योंकि मैंने उसमें देखा यूट्यूब पे। मेरे को पता नहीं था कौन कौन से पंजे होते हैं जानवरों के, तो मैंने यूट्यूब पे सर्च मारा। पता नहीं अभी होंगे या फिर फिर मैंने जब लर्न किया उसे, जब मैंने सीखा तो पता चला तो जागुआर का ऐसा है। पर कुत्ते भी हो सकते हैं, लेकिन कुत्तों के पैर छोटे होते हैं, इसलिए बहुत बड़े बड़े थे वो। ये सब नहीं है, ये पैर है क्या? ये रहता है बस, ये सारा गाय का है। गाय का या फिर इंसान का जो भी आता है इधर। तीसरा चौथा कौन है? लगभग 21 मिनट की वीडियो हो चुकी है और पहाड़ी के हम बिल्कुल सामने हैं। बादल दिख रहा होगा आपको सामने। बादल दिख रहे हैं तुम्हें? ये जमीन से बादल का आनंद उठाओ। अरे मेरे को पता है क्या लगता है, मिलेंगे। अगर बादल पकड़ने लायक होते ना पक्का ले आता मैं उसको घर। अब बादल देखो वीडियो में, हम देखेंगे आंखों से। अगर असली में देखना तो इधर आइए। यार व्लॉग में मेन पता दिक्कत क्या है कि कैमरे वो चीज़ हम मतलब सारी चीज़ें रिकॉर्ड कर लेते हैं और हमारी आंखें है ना, मतलब क्या है बोले यार, पता नहीं क्या है हमारे कैमरे और आंखों के बीच का डिफरेंस। इतना ही मेगापिक्सल कर लो आंखों को। सही बात है ये। तुम कितने भी मेगापिक्सल बढ़ा दोगे ना कैमरे की, जो आँख रिकॉर्ड कर सकते हैं वो तुम्हारे कैमरा घंटा नहीं कर पाएगा। बट जो दिख रहा है वो सही है। ओके ये बहुत नॉइसी माइक्रोफोन है भाई साहब, हर चीज़ों को रिकॉर्ड कर लेता है ये। एक्चुअली हवा का बहाव माइक्रोफोन से नहीं है, इसलिए ज़्यादा नॉइस नहीं हो रहा होगा। तो अभी हम बढ़ ही रहे हैं आगे। कितनी दूर आ गए मुझे भी नहीं पता। बताएगा कोई जियोलॉजिस्ट है यहाँ पे? ये अजीब चीज़ है, मेरे को दिख रहा है अभी तक जहाँ तक। तो इधर से दिखाता हूँ मैं तुम्हें। इस पेड़ में गिट्ठे पड़ गए, ये कैसे हो सकता है ब्रो? उगो वहाँ से रहा ये। मेरे को पता है क्या होना है, इस पेड़ को ना खड़ा होना है, इसलिए वो ऐसा हो गया। देख रहे हो तुम, जड़ें कहाँ से निकली उसकी। नहीं पेड़ है या फिर कुछ ऐसे ही। क्या ही गलत सीन है भाई साहब। अब देख रहे हो तुम, वो वाली जो टावर है हम वहीं से चले थे, यानी कि हमारा मार्क लोकेशन है, लैंडमार्क है जहाँ पे मैं वापस जाना है देख के। और सही बताओ तो मैं पिछली बार से ज़्यादा सामने आ गया पहाड़ी के। सही बताओ तो बहुत ज़्यादा सामने आ गया मैं, लेकिन जाने की हिम्मत नहीं है मेरे में। टावर के सेंटर में आना। ओके गाइस, कैमरा डाल दूँ उसके अंदर में? खैर कुछ दिखने वाला है नहीं। गाइस मेरे को जितना हो सके नेगलेक्ट कर दो, क्योंकि मेरी कमेंट्री और मैं कैसा वीडियो करता तुम्हें पता ही टट्टी की तरह। सॉरी फॉर दैट यार, हम एडिट करेंगे बाद में से। शैडो गेम का बैकग्राउंड भाई साहब ऐसा होना चाहिए, ऐसा। ये स्टारफिश जैसा दिखने वाली कौन सी है अभी? उग रहा है ये? वो मेरे को लगा गिरा हुआ है। कमजोर है भाई साहब। कोई नहीं, स्टारफिश के सारे उग जाते हैं पार्ट्स, उग जाएंगे दोबारा। आप लोग ना थोड़ा सा टूट गया, गलती हो गई। आप लोगों को तो मिलेगा ही नहीं, पहली बात ये। पहले एक नर्सरी से है। मेरे को लग रहा है ना पिछली बार से ज़्यादा सामने आ गए हैं पहाड़ी के। तो यार लेट्स एंजॉय। शायद आप लोग लकी हो कि हम यहाँ तक आ सके। हम लोग तो अनलकी है भाई साहब, जब हम आए थे फिर पहाड़ी के इतने करीब नहीं आ सके थे भाई साहब। देखते आगे क्या होता है। पता कभी कभी कन्फ्यूजन क्या होता है कि हम उस वाले टावर से चले और देखता मैं उसको, लेकिन एक्चुअली हम उस वाले से चले, देखते गलती से इसको। ये अजीबो गरीब पेड़ है, गरीब तो नहीं है,
लेकिन सही पेड़ है। वो भाई साहब आ गए भी, चलो देखते हैं अब आगे क्या है। लिटरली मैंने कभी नहीं सोचा था मैं यहाँ तक आऊँगा यार। ओके देखो, हमने इसलिए नहीं सोचा था क्योंकि वहाँ तक देख रहे हो झाड़ियाँ हैं वो बहुत। ओके हम पहाड़ के बिल्कुल करीब हैं। अब यहाँ पे मैं थोड़े से आराम से फ़ोटो ले पाऊँगा। पता है क्या करूँगा मैं जो वीडियो बनने के बाद है, मैं तुम्हें हर एक लोकेशन का जो कि मोर इम्पोर्टेंट थी, मैं वहाँ का तुम्हें 3D दिखाऊंगा। 3D बोले तो वो ये ग्रेवयार्ड जैसा दिख रहा है। वो आगे देखो तुम, कैमरे में आ रहा है ये। ओ भाई साहब कीड़ा ये। कसम से बताओ तो यार चींटियों ने काटा मेरे को। यार चींटियों ने काट लिया भाई साहब, इन्फेक्शन ना हो जाए बस। हाँ खैर अभी देखते हैं, चींटियों ने काटा है, जहर फैला दिया चींटियों ने भाई साहब। बहुत दिक्कत है यार, मेरे को बहुत स्कूप है। सुनिए क्या करेंगे। अब हम पहुंच चुके हैं अपने लास्ट डेस्टिनेशन पे। हमने लास्ट टाइम इससे इस पेड़ के आगे जाने की कोशिश की थी, बट वहाँ पे नीचे आपको मैं दिखाता हूँ, एक वो है सोत जिसको बोलते हैं, पानी का स्रोत। ये जो है पहाड़ों से कहीं से आ रही है, तो इसी के थ्रू हम लोग पहाड़ों तक जाने की कोशिश करते हैं कि आ कहाँ से रही है। बट आपको दिख रहा होगा आगे ये आ रही है कहीं से, ये पेड़ों के नीचे से होकर के जा रही है उधर के साइड। तो हमें दिखा था कई सारे पंजे, उसमें से एक था मेरे ख्याल से शेर का पंजा था, क्योंकि वो 5 इंच का था और बिल्कुल डिफरेंट था। फिर हमने यूट्यूब पे देखने की कोशिश करी थी, तो वो शेर का ही पंजा मुझे जहाँ तक लग रहा है, इसलिए हम इससे आगे नहीं जाएंगे, हमें परमिशन नहीं आगे आने की। अब हम आपको दिखाते हैं अपना सिटिंग पॉइंट, जहाँ पे हम लोग बैठ के थोड़ी देर भी इंजॉय करेंगे। ये चड्डी में हमारा ब्लॉगर जो अभी तक आपको बता रहा था सारी चीज़ें, इधर देख। नो चड्डी में इधर देख, शक्ल नहीं दिखा रहा मैं भाई साहब, नहीं ठीक है ये है शक्ल है मेरी। हाँ अब हम एक गेम खेलेंगे, अभी आपको दिखाते हैं। बहुत ही मज़ेदार था। अब मैं आपको मिलता हूँ सीधे गेम में। आपने बहुत चीज़ देख ली, बादल देख लिए, अगर हाथ से पकड़ना हो तो आप खुद आगे पकड़े। कैमरे में बस आपको हम दिखा सकते हैं, इससे ज़्यादा नहीं कर सकते कुछ। आप समझ सकते हो पहाड़ के कितने करीब हैं हम। और आगे पूरा घना जंगल है, दिखने में लग रहा होगा छोटे छोटे पौधे, लेकिन यहाँ पे 7-7, 8-8 मीटर के इंसान भी अगर होंगे ना पुराने ज़माने वाले, वो भी गायब हो जाएंगे, मिलेगा नहीं वो। और ये पूरा भूल भुलैया की तरह होता है जंगल, एक ही जगह घूमते रह जाओगे, बाहर नहीं निकल पाओगे। तो ये इस तरीके से है। गहराइयों से ऊपर गया है। ये देखो कितने करीब हैं पहाड़ के। थोड़ी सी हिम्मत और चाहिए, हम घाटी में जा सकते हैं, ये आपको दिख रहा होगा। लेकिन घाटी में जाना मना है, पत्थर। कहीं से बादल में दिखा रहा था स्पेशल। लाइटें देख रहे हो जो पत्तों पे पड़ रही है, कैसे चमक रही है हीरे की तरह। हमें ये हमारा कुछ दिखाई दे रहा है यार, वहाँ पे आगे ना साम्राज्य की तरह दिखने वाले कुछ चीजें। ये जो आपको ब्लैक होल दिख रहा है ना, वो ब्लैक होल नहीं है, वो सूरज है, सनलाइट है। होल नहीं है वो, क्या है वो, ब्लैक नहीं है, व्हाइट होल है वो। व्हाइट होल जो है वो सनलाइट है, बट हमारा नकली कैमरा है, इसमें आ नहीं रहा। अब ये सूरज की लाइट देखो पेड़ों पे जो पड़ रही है। कोशिश करेंगे अच्छे कैमरे से लेने की। नहीं कैमरा है, बट बारिश हो रही थी, इस वजह से मैं कैमरा लाया नहीं, मैंने फ़ोन में रिकॉर्ड करना सही समझा। अभी हमने प्लास्टिक भी ले लिया था ताकि मैं फ़ोन को बचा सकूँगा, वैसा बारिश हुआ नहीं, फ़ोन तो पूरा बारिश बाहर ही रहा। एक्चुअली उतना गंदा फ़ोन नहीं है। मैं आपको भी एक देसी गेम दिखाने वाला हूँ, मज़ा आएगा। इस गेम में देखो हमें करना क्या है, आपको ये दिख रहा होगा एक छोटा सा पत्थर, पत्थर के ऊपर पत्थर, हमें थोड़ी हाइट पे। हमने वीडियो को शुरुआत में बताया था आपको पता अब हम 3 लोग हैं, देखते हैं कौन गिराता है इसे मार करके, आप बस मजे लो। बच गया। पहला ट्राई सफल नहीं हुआ, दूसरा गया। ट्राई भी सफल नहीं हुआ। मैं मारता हूँ, देखो कैसे कैसे लगेगी वहाँ पे। ये लग जा, लग गई। सबसे असफल ट्राई रहा तुम्हारा, सबसे अच्छा मेरा रहा, बच गया। और
ये लगी, ओहो, पत्थर को तो नहीं लगी, हवा को जरूर लगी भाई। आप यहाँ पे फिजिक्स का इस्तेमाल करें, हवा किधर से आ रही है, पत्थर का वेट कितना है, वेलोसिटी कितनी है, स्पीड कितनी है, मास कितना है। चल जा, गिरा के टूटा। गिरा दिए ना, उसके पीछे एक और लगा कर रखे थे, सपोर्ट के लिए था वो। अच्छा, एक बार और लगाओ, जाओ श्रद्धा लगाओ, जाओ लगा के आओ। अरे तेरे गिरने के बाद मारती है। क्या ही जहर काम है। सब उल्टा लगा, ऐसे करो, थोड़ा सीधा करो, लगेगा नहीं ना। वो नहीं, ऐसे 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 है श्रद्धा। हाँ, सामने फेस कर रहा है ना, हटो। हाँ, ऐसे कर रहे हैं तो वहां से सामने से लगेगा। चलो सेकंड टाइम देखते कौन जीतता है, ये आखिरी चांस है। कौन जीता था फर्स्ट टाइम? मेरा लगा तो, और कौन जीतेगा। हाँ, उसके बाद फिर घर चलेंगे हम लोग, ट्रस्ट ऑफ 90 फिर आपको एग्जिट पोल दिखाएंगे। ब्लैक। ओहो, लग जा। अरे बच गया, बड़ा पत्थर था इसलिए। क्या ही गलत गेम है यार। यार मेरे को चींटी नहीं काटा है, डर लगता है चींटियों को ओ देख फ्रेंड्स, के। यार चाय पी लो, हाथ को रखो एक सेंटर पे फिक्स करके, निशाना हाथों से नहीं आंखों से लगता है। जितनी तेज तुम्हारी नजर होगी उतना सटीक निशाना होगा। यहाँ दिखता है इंसान का अनलक, बैड लक। मारे, गिरा दिए, चलो। और क्या, अनाड़ी समझा क्या है। चींटी काट। चलो अब हम जा रहे हैं वापस घर, क्योंकि इससे आगे जाने की परमिशन घर वालों ने हमें दी नहीं, क्योंकि मैं हूँ बच्चों के साथ। यस, क्या